नमस्कार जय जगन्नाथ मु डॉक्टर संदीप कुमार महापात्र चक्षु विशेषज्ञ आज आपण मानू वर्षा दिने होउथिबा चक्षुर जत्न किपरि निया जाउ पड़िबो एवं विभिन्न प्रकार ए वर्षा दिन जनित चक्षु रोग संपर्क में डिस्कसन करवा। आपण माने सब जानिथिबे जे चक्षु बा आखि होउछ आम शरीर गोटे गुरुत्वपूर्ण अंग। जपरी आम घरटारे झरका गोटे खोलीदेले आम बाहर दुनिया को देखिपारू भल भाव तार सौंदर्य को उपभोग करिपारू सेहीपरि शरीरर आखि है चक्षु। तेणु चक्षु बिना दुनिया सारा अंध सेथिपाई आमर चक्षुर जत्न नेवा नितांत दरकार। तेबे अन्य दिन सीजन तुलन में वर्षा दिने साधारणतः चक्षु रोग अधिक परिमाण में होता है। सेथिपाई वर्षा दिन किपरि आम चक्षुर प्रपर जत्न नहीं पारिबा एवं तद्जनित होउथिबा रोग को केमिति आम प्रतिहत करि परिबा से विषय आज मु किछि आपण मानको टिप्स देबी जोटा कि आपणकर दैनंदिन जीवन रे काम रे आसीबो। तेबे वर्षा दिने साधारणतः वायुमंडल रे आर्द्रता बा जोटा कहती उदाड़ियापण साधारणतः अधिक परिमाण रे थाए जहाद्वारा साधारणतः अन्य डिजीज हवा सहित आमर देखा जाए साधारण भाव में विभिन्न प्रकार रोग अति मात्रा साधारणतः यही वर्षा दिन होता है। यह सहित चक्षुजनित रोगटी मध्य बहुत बेसी परिमाण संक्रामक हो विभिन्न प्रकार इन्फेक्शन करी चक्षु को आमर दृष्टि शक्ति को प्रतिहत करें। सेथिपाई यही संपर्क में यही दिन मानकरे बा ये वर्षा दिन पार्टिकुलारली वर्षा दिन मानक विभिन्न प्रकार जो रोग हुए से संपर्क में आज मु कहिबी जे यही समय आमर साधारणतः चक्षुर शुष्कता बेसी बढ़ी जाए जोटा को आम साधारण भाषा में ड्राई आई बोली कही था। ता सहित आखि धरा रोग यही सीजन बहुत साधारण भाव में होता है बहुत कॉमनली एटा को आक्रांत करें आखि की तत्सहित आखि फुली जावा बा जो मानकर जो पत्ता मानकर सब गोटोली टाइपर आसे जहाँ कहती स्टाई बोली से भाया डिजीज यही वर्षा दिन मानकर होता है। ता सहित आमर स्वच्छ पटर इन्फेक्शन यही साधारण यही सीजन मानकर अति साधारण भाव में। तेबे वर्षा दिन सबुठु कॉमन डिजीज होची आखि धरा रोग। बहुत लोकंकर धारणा होता है जे जदि आमे आखि धरा लोक को देखीदू ताले आमर मध्य आखि धरीजीव किंतु एटा गोटे भूल धारणा। आमे जदि आखि धरिथिबा लोकर कौन से प्रकार हैंडकरचिप कहतु किंबा तार विभिन्न प्रकार वस्त्र कहतु यही सब कंटाक्टर जदि आसू ताहले आम पाखरु इन्फेक्शन ट्रांसमिट होवार संभावना थाए। ये आखि धरार लक्षण है जे आम आखि लाल हो जावा आमर जोटा स्वतपटल कह जाए सेटा लाल हो जावा आखि कुंडेई हो पारे एवं आखि कष्ट हो पारे बहुत समय आखि पुड़िए एवं लुह लेंजरा आसी थाए एवं अनेकांशर केतेकांशरे आखि फुली भी जाई थाए। तेणु यही भाया लक्षण थिले आमे आखि धरा रोग बोली कहि परिबा। आखि धरा रोगटी 7 दिन भितर